नमस्कार दर्शक बंधु सतर्क टीवी को आपण मानकु स्वागत जनाउछु। आसंतु जानिबा आजिर पाणीपाग विषय रे। ता पूर्वरु वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करी सब्सक्राइब करने को जमारू भूलिबेनी। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर रे सृष्टि होइथिबा लघुचाप प्रभाव रे राज्य रे वर्षा जारी रहिछि। आज मध्य राज्यर विभिन्न स्थान रे जारी रहिबो वर्षा। सेपटे गत काली ठारू राज्य रे जारी रही वर्षा। वर्तमान सुधा मिलिथिबा सूचना अनुसार खोर्धा टांगी रे सर्वाधिक 74 मिलीलिटर वर्षा रेकर्ड होईछि। सेहीपरि कलाहांडीर कोकोसरा रे 65, नवरंगपुर डाबुगाँ रे 62, कोसागुमुंडा रे 58.6, कलाहांडी जूनागढ़ रे 53, भवानीपाटण रे 46.2 मिलीलिटर वर्षा रेकर्ड होईछि। अन्यपटे लघुचाप जनित अदिनिया वर्षा चाषीर दुख को द्विगुणित कर वर्षा को नहीं पनीपरिया चाषी एवं छानिया। अमल समय वर्षा जो कोबी मटर छुई मूला भली पनीपरिया नष्ट हो गलानी। एभली वर्षा आग को लगी रहिले परिबा चाषी बेस क्षति सहिबे। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर रे सृष्टि होइथिबा लघुचाप प्रभाव रे राज्य रे वर्षा जारी रही। आसंता काली पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान रे वर्षा जारी रहिबो। गतकाली झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिला को छाड़ीदेले बाकी समस्त जिले में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा होइथिला। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्रर निर्देशिका मनोरमा महांती गतकाली यही सूचना दैछंती।